हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल निशी एवर ग्रीन टॉपिक्स। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि अनानास के जूस के साथ इन दो चीज़ों को मिलाकर पीने से खांसी में आपको कितनी राहत मिलती है। तो वो दो चीज़ें कौन कौन सी हैं जिनसे आप अपनी खांसी या कफ को आसानी से सही कर सकते हैं। इस चीज़ को जानने के लिए आप मेरे साथ बने रहें इस वीडियो में। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आप पूरी जानकारी को अच्छे से प्राप्त करने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आप अच्छे से सारी जानकारी प्राप्त हो जाए और आप अपनी खांसी में अच्छे से इसका उपयोग कर सकें और अपनी खांसी को दूर कर सकें। तो चलिए, मैं लेकर आई हूँ होम रेमेडीज़ फॉर कफ। सर्दियों में कफ खांसी की समस्या अधिक होती है। ऐसे में फलों का जूस आपको खांसी से राहत दे सकता है। तो आइए मैं बताती हूँ आपको कि किस तरह से हमें अपनी खांसी को फलों के जूस से दूर करना है। दोस्तों, सर्दी में खांसी होना एक आम बात है, लेकिन कई बार खांसी बहुत असहज हो सकती है। ऐसे में आप कुछ घरेलू उपचार की मदद से प्राकृतिक रूप से खांसी से निपट सकते हैं। इन्हीं घरेलू उपचारों में से एक है अनानास। अनानास का रस खांसी से लड़ने का एक प्रभावी तरीका है। देखा जाए तो अनानास में स्वाद से भरपूर होता है, जो लगभग सभी को पसंद भी आता है। ऐसे में रोगों से लड़ने वाले एंटीऑक्सीडेंट भरपूर होते हैं और आपकी खांसी में अच्छे से आराम दिलाते हैं। अनानास आपके पाचन को अच्छा बनाए रखने और रोग प्रतिरोधक अक्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। इतना ही नहीं, सर्दी खांसी को भी शांत करता है। अनानास का रस खांसी के लिए एक प्रभावी उपाय के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि अनानास में ब्रेमोलेन नामक एक एंजाइम होता है जिसमें कि मजबूत एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं। यह एलर्जी से लड़ने और सर्दी खांसी के लक्षणों से राहत दे सकता है। नंबर 1 है, सर्दी खांसी में कैसे फ़ायदेमंद है अनानास। अनानास में ब्रोमलेन नामक एक एंजाइम की मौजूदगी होती है, जो अपने एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों के कारण खांसी को दूर करने में मदद करता है। आप अनानास को 2 तरीकों से कफ खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 1 है अनानास का जूस और शहद। कफ खांसी के लिए अनानास के जूस का उपयोग करने का सबसे सरल तरीका है। यह विधि काफ़ी लोकप्रिय भी है और इसमें केवल 2 सामग्री शामिल होती हैं, अनानास का जूस और शहद। आपके लिए बस 1 चम्मच शहद और आधा कप ग्राम अनानास का जूस लें। इन दोनों मिश्रण को मिलाएं और फिर इसे पिएं। बेहतर परिणाम के लिए इस मिश्रण को गर्म पिएं। शहद और अनानास दोनों खांसी के लिए बहुत ही अच्छे साबित होते हैं और इनसे आपकी खांसी का अच्छे से इलाज हो जाता है। नंबर 2 है अनानास जूस, शहद, नमक और काली मिर्च। मैं आपको बताऊंगी कि इन तीनों चीज़ों को किस तरह से इस्तेमाल करना है। यदि आपको काफ़ी लंबे समय से खांसी है या आपको सूखी खांसी है, तो आप अनानास के जूस को दवा के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप 1 कप अनानास के जूस के साथ आधा या 1 चम्मच शहद, 1 चुटकी नमक, 1 चुटकी काली मिर्च डालकर मिलाएं। इन सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप इस जूस का सेवन करें। आप दिन में 3 बार इस मिश्रण का लगभग सेवन कर सकते हैं। 1/4 कप ही पिएं। एक टाइम में 1/4 कप पीना है। इसके अलावा पूरे दिन पर्याप्त पानी भी पिएं। दोस्तों, ये तो थी
कि अनानास में क्या क्या मिलाने से सर्दी खांसी को दूर किया जा सकता है, लेकिन मैं इसको इस्तेमाल करने में कुछ सावधानियां भी बताऊंगी। इनको भी आप ध्यान से सुने। सावधानियां ये हैं कि यदि आप कफ खांसी के लिए अनानास के जूस का सेवन करते हैं और आपको इसके सेवन के बाद किसी भी तरह की परेशानी होती है तो आपको इसका उपयोग बंद करना होगा। इसे ज़्यादा मात्रा में न पिएं। इसके अलावा यदि कोई स्वास्थ्य समस्या हो या आपकी कोई दवाइयाँ चल रही हों तो डॉक्टर से सलाह अवश्य लें, क्योंकि यह गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल गड़बड़ी, एलर्जी की प्रतिक्रिया, हृदय गति में वृद्धि और मासिक धर्म संबंधी चिंताएं भी पैदा कर सकता है। इसीलिए आपको मात्रा के बारे में बहुत सावधानियां रखने की आवश्यकता है। ये थी हमारी सावधानियाँ। दोस्तों, खांसी को रोकना या कम करने के अन्य तरीके भी हैं। अनानास के जूस के अलावा कफ खांसी के कई अन्य घरेलू उपाय भी हैं। आप अदरक की चाय भी पी सकते हैं, क्योंकि अदरक आपको खांसी से लड़ने में मदद कर सकता है। इसके अलावा नियमित रूप से भाप लें। पूरे दिन में पर्याप्त तरल पदार्थ पानी पिएं। दिन में कम से कम 2 बार नमक के पानी से गरारे करें और दिन में 1 बार सूप अवश्य पिएं। यदि आपकी खांसी सामान्य से अधिक है समय रहते तो आपको घरेलू उपचार पर भरोसा नहीं करना चाहिए और अपनी जांच करवानी चाहिए, क्योंकि 2 हफ्ते से अधिक खांसी टीबी का लक्षण भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये थी पूरी जानकारी अनानास से हम कैसे अपनी सर्दी खांसी को दूर कर सकते हैं। और इन सावधानियों को बरतते हुए अगर आप इन उपायों का प्रयोग करते हैं तो ये बिल्कुल सुरक्षित है। और आपने जाना कि इसमें वैज्ञानिकों के तरीकों से क्या क्या गुण पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।